हाउ टू फिक्स MX टकाटक बैकग्राउंड साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकिराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है बैकग्राउंड साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। कई बार दोस्तों क्या होते हैं, हम जब वीडियो क्रिएट करते हैं MX टकाटक पर, ठीक है, तो उसका बैकग्राउंड पे जो है साउंड नहीं आते हैं। तो अगर दोस्तों आपका जो बैकग्राउंड है उसमें भी साउंड नहीं आ रहा है या फिर साउंड का किसी तरह का प्रॉब्लम है, तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें। मैं आपको शो करके बताऊंगा कैसे आपको जो है बैकग्राउंड साउंड प्रॉब्लम सॉल्व करना है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को क्लिक करें। अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों बैकग्राउंड साउंड प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आपका जो ऐप है वो अपडेट वर्जन का होना चाहिए। ठीक है, आपका जो ऐप है अपडेट कीजिए आप प्ले स्टोर में जाके। ऐप अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, बैक कर देना है। बैक करने के बाद MX टकाटक पर जाना है। वहाँ पर दोस्तों बैकग्राउंड साउंड कैसे आपको अप्लाई करना है वो मैं आपको इस वीडियो पे ही बताऊंगा। ठीक है, तो थोड़ा सा वेट करने के बाद इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। तो प्लस बटन पे क्लिक कीजिए। प्लस बटन पे जैसे आप क्लिक करोगे आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो कैमरा दोस्तों यहाँ पर ओपन हो चुका है। मैं कैमरा को यहाँ पे स्विच कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, ठीक है, आप अभी मेरा जो बैक कैमरा है उसको मैंने ओपन कर दिया है। तो दोस्तों बैकग्राउंड साउंड पे आपको साउंड ऐड करना होगा खुद से। ठीक है, ऊपर में जो साउंड दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है, यहाँ पे आप देखिएगा इस वाले ऑप्शन पे। ठीक है, यहाँ पे एक साउंड ऑप्शन, तो साउंड पे क्लिक कीजिए। साउंड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको साउंड मिल जाएगा। ठीक है, कुछ इस प्रकार से साउंड ऐड करने के लिए क्लिक करना है, वन टैप यूज़ पर क्लिक कर देना है और वो साउंड अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, अभी दोस्तों ओके करके आप इसको जो है रिकॉर्डिंग पे लगा सकते हैं। एंड देन आप वीडियो रिकॉर्ड करके देखें, साउंड बिल्कुल अच्छे से आ जाएगा। ठीक है, तो मैं इसको डिलीट कर दे रहा हूँ, रिमूव बैकग्राउंड साउंड एंड देन बैक कर देते हैं। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप बैकग्राउंड साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इससे सॉल्व हो जाना चाहिए। प्रॉब्लम सॉल्व होता है, ठीक है। अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो जाइए मोबाइल की सेटिंग पर। एक बार दोस्तों अपने ऐप का जो डेटा है अंदर पे कम्प्लीटली क्लियर करके रीसेट कीजिए। उसके लिए दोस्तों आपको जाना है सेटिंग, ऐप मैनेजमेंट पे, और यहाँ पे आपको सर्च करना है MX टकाटक। ऐप मैनेजमेंट, मैनेज ऐप या फिर इंस्टॉल ऐप करके आपको ऑप्शन जो है वो मिल जाएगा। तो नीचे में आपको सर्च करके आना है MX टकाटक, और उसके बाद दोस्तों आपको स्टोरेज यूजेस पर जाना है। क्लियर डेटा करके आपको क्लियर कर देना है और परमिशन पर जाके सारे परमिशंस अलाउ कर देना है। सारे परमिशन अलाउ करने के बाद डिवाइस को रिस्टार्ट करें। जैसे ही डिवाइस आपका रिस्टार्ट होगा एक बार चेक करके देखिए, प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से दोस्तों आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपका जो ऐप है उसको आप चाहे तो री इंस्टॉल भी कर सकते हैं। डिलीट करके अनइंस्टॉल करके आप उसको री इंस्टॉल भी कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप अपने मोबाइल सॉफ्टवेयर भी अपडेट करके यूज़ करें। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट होना चाहिए, साथ ही साथ आपका जो ऐप है आप उसको री इंस्टॉल भी कर लीजिए। ठीक है, आप चाहे तो दोस्तों आप उनको एक रिपोर्ट भी कर सकते हैं। रिपोर्ट करने के लिए आपको प्रोफाइल में जाके सेटिंग पर चेक करना है। सेटिंग के सबसे नीचे में लॉगआउट के सामने में आपको मिलेगा कंटेक्ट MX टकाटक टीम, उनको आप वहाँ पर कंटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, उनका जीमेल लिंक को कॉपी कर लीजिए। कॉपी करके आप कंपोज करके उनको रिपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको रिपोर्ट करना नहीं आती अच्छे से तो हमारे चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगा, हाउ टू कॉन्टेक्ट और रिपोर्ट टू MX टकाटक टीम। ठीक है, तो आप उस वीडियो को जाके एक बार चेकआउट कर लीजिए। आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।